Good morning, all of you. Good morning, ma'am. Today's topic is ecosystem and its components. Okay? So, we would like to start from environment. You know, what is environment? What is environment? Our surrounding and our interaction. Interaction between whom? Between living and non-living things. Okay? Environment literally means surrounding or everything that affects an organism or organization during its lifetime. You know, what does it mean by environment? Environment is made up of two words, enviro plus ment. What does it mean by enviro? That is surrounding. And what does it mean by meant? Action. That is action. So, जो हमारा पर्यावरण है वो क्या होता है? हमारे चारों ओर फैली हुई जितनी भी चीजें हैं, इट मीन्स जो भी लिविंग है और जो भी नॉन लिविंग है, उनके आपस की जो भी सारी चीजें हैं वो हमारा पर्यावरण कहलाता है. ठीक है, समझ में आ रहा है? एंड देन So the environmental science deals with the study of physical, chemical and biological conditions which surrounds of those living organisms which influence them internally and externally. Okay? मतलब बाहरी तरफ से और अंदर की तरफ से, आंतरिक और बाह्य दोनों तरफ से हमारा जो environment है हर तरीके से घिरा हुआ है. अगर हम एक हिंदी में परिभाषा की बात करें तो परिधन आवरण दो वर्ड से मिलकर के बना हुआ है. परी मींस चारों ओर, ओके, और आवरण मींस ढका हुआ. गॉट इट? नाउ एनवायरनमेंट के थ्री कंपोनेंट्स हैं, यू ऑल नो अबाउट इट. द फर्स्ट वन इज वाटर, द सेकंड वन इज एयर, एंड द थर्ड वन इज लैंड. एंड द स्फीयर्स अराउंड दीज वाटर, एयर एंड लैंड आर नोन एज रिस्पेक्टिवली हाइड्रोस्फीयर, एटमोस्फियर एंड लिथोस्फियर. ओके, सो इन द अदर वर्ड्स जस्ट द एनवायरनमेंट इज सम टोटल ऑफ वाटर, एयर एंड लैंड. इट इज द इंटर रिलेशनशिप बिटवीन देमसेल्व्स एंड ऑल्सो द ह्यूमन एंड अदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स और प्रॉपर्टीज. ओके, सो जो हमारा थिन लेयर होती है एयर की, दैट इज नोन एज एटमोस्फियर. हाइड्रोस्फियर इज नोन एज the component of water, and the land lithosphere is lithosphere is related to rocks, it means lands. Okay, now this is the small description of environment because we have to focus on ecosystem because you already taught by environment from me. Okay, two type of environment are there. The first one is natural environment and the second one is artificial environment. Okay, artificial environment is man-made environment. We can say that it is also anthropogenic. Okay, the natural environment includes the air, water, soil, wildlife, etc. And the man-made environment is related to the housing, technology, engineering, transport, etc. Okay, now we would start from ecosystem. Ecosystem. Do you know about anything about ecosystem? What is ecosystem? The word ecosystem is coined by A.G. Tansley in 1935. Okay? 1935 में A.G. Tansley ने इस word को coin किया था. And then जो ecosystem होता है, that is basic functional unit of our environment. Okay? It is a fundamental unit. Here you can see that an ecosystem is a group of biotic communities of species interacting with one another and with their non-living environment, exchanging energy and matter. इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि जो हमारा ecosystem है वो two things से मिलकर के बना हुआ है. The first one is biotic and the second one is abiotic. Biotic are non-living component, biotic are living component and abiotic are non-living component. Okay? So, इन दोनों का आपस में
जो कम्युनिटी स्पीशीज का इंटरेक्शन हो रहा है और जो नॉन लिविंग एनवायरनमेंट इसके साथ इन्वॉल्व है और वो आपस में एनर्जी एक्सचेंज कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं सन से जो सोलर रेडिएशंस आ रही हैं वो क्या है, जो सन से सोलर रेडिएशंस आ रही हैं वो अबायोटिक है और बायोटिक है। That is abiotic components are solar radiation, sunlight, temperature. These are abiotic component. हम लोग आगे उसको पढ़ते हैं अभी, ठीक है? So ये जो है ecosystem में हमारा जो sunlight है वो हमें क्या दे रहा है, energy दे रहा है। Plants उससे energy ले रहे हैं and they are doing photosynthesis. सब लोग जानते हैं without photosynthesis the plant, green plants cannot synthesize their food. Okay? So ecosystem is a functional unit of nature where living organisms interact among themselves and also with the surrounding physical environment. ठीक है, हमारे बाहर की जितनी भी चीजें हैं उनसे हमारा ecosystem का interaction होता है क्योंकि वो एक basic functional unit है. Now हम आपको एक बेसिक थिंग बताने की कोशिश करते हैं। आपको अच्छे से पता है कि जो हमारी अर्थ है, ठीक है, उस पर सबसे जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो क्या होगी, सेल्स। एग्जैक्टली, दीज आर सेल्स। सो अ क्लस्टर ऑफ सेल्स मेड टिश्यूज। हियर वी कैन फाइंड आउट दैट tissues are made up of many cells. Then these tissues make organ. Okay, then these organ make an organism. Then these organisms make an individual. It is individuals. Then these individuals make species. We should start from individual. क्या बनती है, species. And these species make communities. And then these communities made kingdom, ecosystem. Okay, these are ecosystem and these ecosystem make biomes. Okay, so इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि बहुत जो इंडिविजुअल हैं वो क्या बना रहे हैं, स्पीशीज, जातियां, एंड ये जातियां कम्युनिटीज बना रही हैं, दैट इज समुदाय, और ये समुदाय जो मिलकर के हैं इकोसिस्टम बना रहे हैं, पारिस्थितिकी बना रहे हैं, ठीक है। एंड देन फिर बनता है जो सबसे बड़ा जियोग्राफिकल एरिया होता है, बहुत सारे इकोसिस्टम मिलकर के बनाते हैं, वो क्या होता है, बायोम। गॉट इट? ओके, नाउ आप अच्छे से जानते हैं कि जो इकोसिस्टम है वो एक सेल्फ रेगुलेटिंग ग्रुप ऑफ बायोटिक कम्युनिटीज ऑफ स्पीशीज है विच इंटरैक्ट विद वन अनदर एंड विद देयर नॉन लिविंग एनवायरनमेंट विच एक्सचेंज एनर्जी एंड मैटर। दस इट हैज बोथ स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा इकोसिस्टम है उसके कार्य भी है और उसका स्ट्रक्चर इट मीन्स संरचना भी है, उसका एक संरचना है, स्ट्रक्चर इज संरचना है और उसके कार्य भी हैं, ठीक है। सो द स्ट्रक्चर इज रिलेटेड टू द फ्लो ऑफ एनर्जी। कैसे हमारी एनर्जी, कैसे किस तरीके से एनर्जी फ्लो करती है ऑर्गेनिजम्स टू ऑर्गेनिजम्स, हम यहाँ पर ये स्टडी करेंगे, ओके। एंड साइक्लिंग ऑफ मटेरियल थ्रू स्ट्रक्चर्ड कॉम्पोनेंट ऑफ इको सिस्टम। आप लोग अच्छे से जानते हैं होम्योस्टेसिस। होम्योस्टेसिस किस में होता है, ह्यूमन बीइंग। हम लोगों का टेम्परेचर जो है वो 37 डिग्री सेल्सियस मेंटेन रखते हैं हम, और हम अपने आप को खुद से रेगुलेट कर सकते हैं। जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है देन वी स्वेट,
बहुत ज्यादा स्वेटिंग होने लगती है, और जब बहुत ज्यादा ठंड होती है तो हम शिवर करने लगते हैं, ऐसा है, ऐसा है। सो हम लोगों के अंदर ये क्या है, होम्योस्टेसिस है। जस्ट लाइक दैट इकोसिस्टम ऑलवेज मेंटेन इट बाय इटसेल्फ। ओके, नाउ वी वुड स्टडी अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ इकोसिस्टम। स्ट्रक्चर ऑफ इकोसिस्टम इज divided into two parts, the biotic components and the abiotic components. The biotic components are includes the biotic components includes living things, okay, and the abiotic components include non-living things, okay. So biotic components are divided into three parts. The first one is producer, the second one is consumers, the third one is decomposers. So producers are autotrophs, you know about it, hum log abhi aage padhte hain what are autotrophs, and the consumers are heterotrophs. Okay, because jo producers hote hain wo apna bhojan swayam bana lete hain, apna khana खुद से बना लेते हैं, इसलिए उनको ऑटोट्रॉप्स कहा जाता है। जैसे ट्रॉफ वर्ड आएगा कहीं पर भी, आप लोग ये जानते हैं कि दैट इज न्यूट्रिशन, दैट इज रिलेटेड टू न्यूट्रिशन। ऑटो इज सेल्फ, ऑटो इज सेल्फ, ओके। एंड कंज्यूमर, कंज्यूमर्स आर हेटरोट्रॉप्स। हेटरोट्रॉप्स इट मींस दे डिपेंड ऑन अदर पर्संस फॉर देयर फूड, ओके। एंड देन डीकंपोजर, डीकंपोजर्स आर लाइक bacteria, fungi, they play a very important role in our ecosystem because they maintain the balance. जब जितनी भी चीज़ें डिके हो जाती हैं, जो भी लिविंग थिंग्स हैं वो डिके हो जाती हैं, तो जो बैलेंस करता है वो हमारा डीकम्पोजर होता है, ओके। देन वी विल इंट्रोड्यूस द फिजिकल फैक्टर्स एंड केमिकल फैक्टर्स। द फिजिकल फैक्टर्स आर related to water, related to edaphic factors. You know about the edaphic factors? Soil. Edaphic is related to soil. What kind of soil are present and how many kind of soils are there, soil mein moisture kitna hai, everything related to soil is known as edaphic. Okay, sunlight, temperature, latitude, topography, these are physical factors. And the chemical factors are related to the nutrients, that is organic or inorganic or toxic substances. Okay, now we would start from the biotic components. Biotic components are made up of producers, consumers and decomposers. Okay, so the plant and the plant, animals and microorganisms present in an ecosystem कॉन्स्टिट्यूट दी बायोटिक कॉम्पोनेंट्स। क्या कॉन्स्टिट्यूट करते हैं वो? बायोटिक कॉम्पोनेंट्स कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। कौन कौन? प्लांट्स, एनिमल्स एंड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, दे ऑल आर लिविंग थिंग्स। क्या है? सारी की सारी चीजें जो हैं वो सजीव हैं, जीवित हैं, ठीक है। एंड देन दीज ऑर्गेनिजम्स हैव डिफरेंट न्यूट्रिशनल बिहेवियर इन एन इकोसिस्टम and are accordingly known as producers, consumers and decomposers. ये जो biotic components हैं, ये तीनों के तीनों अलग हैं। जैसा कि आप जानते हैं, जो producers हैं वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, और consumers दूसरों के ऊपर depend करते हैं, इसलिए उनको heterotrophs कहा जाता है। and the decomposers balance the eco, maintain the balance of ecosystem, okay? क्योंकि वो जो decay हुई चीजें हैं उनको क्या करते हैं? खत्म करते हैं, okay? Three type of consumers are there. The first one is primary consumer, the second one is secondary consumer, and the third one is tertiary consumers. Primary consumers are also known as herbivores because they only depend on, they are plant eaters. They are plant eaters. They only depends on plants for their food. Secondary consumers feed on primary consumers, and then tertiary consumers feed on secondary consumers. तो इस तरीके से आप जानते हैं कि ये जो चेन बनती है आगे, कि क्या होता है कि प्रोड्यूसर्स हैं, देन प्रोड्यूसर्स आर ईटन बाय प्राइमरी कंज्यूमर्स, देन प्राइमरी कंज्यूमर्स आर ईटन बाय सेकेंडरी कंज्यूमर्स, एंड सेकेंडरी कंज्यूमर्स आर ईटन बाय टर्शियरी कंज्यूमर्स। इट इज नोन एज फूड चेन, ओके। वो हम अभी आगे उसका डिस्क्रिप्शन देंगे कि व्हाट इज फूड चेन एंड व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फूड चेन। देन वी वुड introduce you with producers, okay. Producers are mainly the green plants, but
there are some bacteria like blue-green algae. Blue-green algae is also known as cyanobacteria. ये भी है जो कि producers में include होते हैं, ठीक है? So producers are mainly the green plants which can synthesize their food themselves by making use of carbohydrate present in the air and water in the presence of the sunlight by involving chlorophyll. हम सब ये जानते हैं कि chlorophyll की presence में हमारी सनलाइट की रेडिएशंस जब आ रही हैं तब हमारे पौधे जो हैं वो फोटोसिंथेसिस इट मींस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके क्या बनाते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं. क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्ट करती है किसके साथ? वाटर के साथ. इट मींस CO2 रिएक्ट्स विद H2O एंड देन इट विल मेक कार्बोहाइड्रेट C6H12O6 प्लस ऑक्सीजन रिलीज होती है, ठीक है? इस तरीके से फोटोसिंथेसिस की जो हमारी पूरी की पूरी प्रक्रिया है वो संपन्न होती है. ओके, सो जो ग्रीन प्लांट्स हैं उनके उनमें क्या क्या कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट होता है? क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होता है बिकॉज दे आर ग्रीन. ओके, एंड ये जो प्रोसेस है द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, इससे हमारा जो क्या बनता है? फूड बनता है. ओके, सो इसीलिए हम इनको क्या कहते हैं? फोटो ऑटोट्रॉप्स, क्योंकि सोलर रेडिएशन की प्रेजेंस में, इट मींस सनलाइट की प्रेजेंस में हमारा जो न्यूट्रिशियस हमारा जो न्यूट्रिशन है, हमारा जो फूड है वो मिल रहा है और ये खुद अपना भोजन स्वयं बना रहे हैं, इसलिए उनको हम कहेंगे ऑटोट्रॉप. इट मींस ऑटो मींस सेल्फ एंड ट्रॉप मींस फूड. ओके, सो और लाइट भी है वहां पर, तो फोटो मींस लाइट. आप इस बात को अच्छे से समझ गए होंगे कि व्हाट आर फोटो ऑटोट्रॉप्स, ठीक है? अब क्या होता है, ऐसा नहीं है कि जहां पर लाइट प्रेजेंट नहीं है वहां पर भोजन नहीं बनेगा. जैसे डीप सी में जब आप चले जाएंगे तो वहां पर भी बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स सरवाइव करते हैं, ठीक है? वहां पर सनलाइट प्रेजेंट नहीं होती है तो कुछ जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं वहाँ पे वो कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया कहलाते हैं और वो मीथेन के को यूज करके अपना भोजन बनाते हैं. उसमें क्या होता है कि देयर आर सम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ऑल्सो विच कैन प्रोड्यूस ऑर्गेनिक मैटर टू सम एक्सटेंट थ्रू ऑक्सीडेशन ऑफ सर्टेन केमिकल्स इन द एब्सेंस ऑफ सनलाइट. वहाँ पर सनलाइट प्रेजेंट नहीं होगी. They are known as chemosynthetic organism or chemoautotrophs. उनको क्या कहते हैं? हम chemoautotrophs कहते हैं. वो without sunlight की presence के अपना भोजन बनाते हैं. So they are known as producers, but they are known as chemoautotrophs. क्योंकि वो chemicals के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं और वहाँ पे कोई भी sunlight present नहीं होती है. ये कहाँ पर होता है? जहाँ पर हमारी sunlight पहुँच नहीं पा रही है उसकी बात हो रही है. ओके, एंड देन वी वुड कम टू द कंज्यूमर्स. द फर्स्ट कंज्यूमर इज प्राइमरी कंज्यूमर. द प्राइमरी कंज्यूमर इज ऑल्सो नोन एज हर्बीवोरस एंड प्लांट ईटर्स. ओके, सो दे आर मेनली हर्बीवोरस एंड आर डिपेंडेंट फॉर देयर फूड ऑन प्रोड्यूसर्स और ग्रीन प्लांट्स. ओके, फॉर एग्जाम्पल इंसेक्ट्स एंड रैबिट, डियर, काउ, बफेलो, गोट एटसेट्रा. एंड सम ऑफ द हर्बीवोर्स आर, ये जो हर्बीवोर्स जिनके मैंने नाम लिए हैं ये सारे टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में मिलते हैं. कहाँ मिलते हैं? टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में मिलते हैं. और हमारे एक्वेटिक इकोसिस्टम में कौन से प्रोड्यूसर्स होते हैं? फाइटोप्लैंक्टन्स. कौन से मिलते हैं? फाइटोप्लैंक्टन्स. शैलो वाटर में क्या मिलते हैं? मैक्रोफाइट्स मिलते हैं हमें. ओके, गॉट इट, ठीक है. सो जो हर्बीवोर होते हैं वो हमारे एनिमल जो हमारी आर द की इंडस्ट्री एनिमल्स ऑफ इकोसिस्टम एंड सर्व एज अ चीफ फूड सोर्स फॉर कार्निवोर्स. ओके, कार्निवोर्स. देन वी वुड कम टू द सेकेंडरी कंज्यूमर्स. सेकेंडरी कंज्यूमर्स, अच्छा अब कार्निवोर्स की बात आई है तो पहले हम कार्निवोर्स एंड ओमनीवोर्स आपको बता देते हैं क्योंकि वो सेकेंडरी कंज्यूमर एंड टर्शियरी कंज्यूमर बोथ में इंक्लूड होते हैं, ठीक है? सो कार्निवोर्स आर दोज हू ईट फ्लैश. मीट जो खाते हैं वो क्या होते हैं? कार्निवोरस होते हैं. इट मींस जो भी एनिमल्स पे डिपेंड होते हैं, फ्लैश पे डिपेंड होते हैं, एनिमल्स का हो, ह्यूमन बॉडी का हो, कोई भी फ्लैश पे डिपेंड करता है तो उसको हम कहते हैं कार्निवोर्स, मींस मांसाहारी. ठीक है,
ठीक है, और जो हमारे प्लांट्स पे भी डिपेंड करते हैं और मीट पे भी डिपेंड करते हैं. इट मींस जो फूड अपना हमारा हर्बीवोर भी मतलब वो क्या करते हैं कि अपना हमारे जो प्लांट्स से रिलेटेड चीजें हैं उसको भी खा लेते हैं और क्या होते हैं और उसके अलावा मांस को भी खा लेते हैं. तो दे आर ओमनीवोरस. क्या होते हैं? ओमनीवोरस. ओमनीवोरस में सबसे पहला एग्जांपल कौन होगा? ह्यूमंस. ह्यूमन. ओके, सबसे पहला एग्जांपल क्या होगा? ह्यूमन. सो सेकेंडरी कंज्यूमर्स क्या होते हैं कि ये जो दीज आर द कार्निवोरस आर फ्लैश ईटिंग एनिमल्स. एंड जो ओमनीवोरस होते हैं वो क्या होते हैं? वो हर्बीवोर में भी प्रेजेंट, हर्बीवोर भी हो गए और वो क्या हो गए? हमारे कार्निवोर्स भी हो गए. इनके एग्जांपल में क्रो हो गए, फॉक्स हो गए, डॉग, कैट, स्पैरो एटसेट्रा. ओके, सो नाउ और जो सेकेंडरी कंज्यूमर होते हैं वो क्या करते हैं? वो फीड करते हैं प्राइमरी कंज्यूमर्स पे. और जो टर्शरी कंज्यूमर होते हैं वो किस पे फीड करते हैं? सेकेंडरी कंज्यूमर्स पे. ओके, सो जो टर्शरी कंज्यूमर है दे आर द टॉप कार्निवोर. वो सबसे ऊपर मिलते हैं. दे आर द टॉप कार्निवोर. ओके, जब हम पिरामिड्स देखते हैं आपको पता है ना वो पिरामिड्स, हमने आपको ऑलरेडी बताया होगा कि पिरामिड्स हम लोग एक जनरल इंटरव्यू वो दिया था, ओवरव्यू दिया था, तो उसमें आपको पता होगा जो बेस में है वो सबसे पहले क्या आएगा? प्रोड्यूसर्स, देन कंज्यूमर्स में प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी. ओके, सो ये जो होते हैं वो टॉप कार्निवोर होते हैं, हमेशा टॉप में प्रेजेंट होते हैं, विच फीड अपॉन द अदर कार्निवोर्स, जो कि अदर कार्निवोर्स को खाते हैं. जैसे इनका एग्जाम्पल क्या हो गया? लॉयन, टाइगर, टाइगर, हॉक, वल्चर, ये सारे क्या चीज है? टॉप कार्निवोर में आएंगे. और इसमें क्या होता है कि ये टर्शरी कंज्यूमर्स इसलिए कहलाते हैं क्योंकि ये सेकेंडरी कंज्यूमर्स पे फीड करते हैं. ओके, एंड देन हम इसका पैरासाइट्स और सैप्रोट्रॉप्स के बारे में आपको डीकम्पोजर्स में ही बताते हैं. नेक्स्ट इज डीकम्पोजर्स. ओके, ये हम आपको देख सकते हैं ये जो प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर, टर्शरी कंज्यूमर्स के पिक्चर हैं. ओके, एंड देन डीकम्पोजर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? ये ब्रेक डाउन ऑर्गेनिक मटेरियल थिंग्स दैट वर वंस हायरिंग. एंड एग्जाम्पल्स जो होते हैं इनमें देखिए एक एग्जाम्पल दिया हुआ है मशरूम का, मशरूम मोल्ड एंड बैक्टीरिया. ओके, सो जो डीकम्पोजर्स होते हैं वो अटैक किस पे करते हैं? डेड रिमेन ऑफ प्रोड्यूसर्स और कंज्यूमर्स. समझ रहे हैं ना? जिन जो मृत हैं, जो भी चीजें मृत हैं, वो चाहे प्लांट्स हो, वो चाहे एनिमल्स हो, वो चाहे ह्यूमन बीइंग्स हो, वो सारी की सारे जो डीकम्पोजर्स होते हैं वो उन पे अटैक करते हैं क्योंकि उनका डिग्रेडेशन होना बहुत आवश्यक है. अदरवाइज जितनी भी मृत चीजें हैं अगर डीकम्पोजर्स नहीं होंगे तो क्या होगा बताइए? तो डीकम्पोज नहीं हो पाएंगे, डिग्रेड नहीं होंगी वो बॉडीज और हमारी पूरे के पूरे जो हमारा एनवायरनमेंट है उसमें यस एग्जैक्टली. ओके, सो डीकम्पोजर्स अटैक द डेड रिमेन ऑफ प्रोड्यूसर्स एंड कंज्यूमर्स एंड डिग्रेड द कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस इनटू सिंपलर सब्सटेंसेस. उनको छोटे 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 सब्सटेंसेस में तोड़ देते हैं और वो क्या होते हैं? फिर सॉइल में मिल जाते हैं. ठीक है, इसलिए हमारी सॉइल जो है वो बहुत ही ऑर्गेनिक होती है एंड अल्टीमेटली इनटू ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स और फिर उसके बाद वो इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स में भी टूट जाते हैं. ओके, डीकम्पोजर्स आर लिविंग कॉम्पोनेंट्स एज वी ऑल नो. लिविंग कॉम्पोनेंट्स हैं बैक्टीरिया, फंगस. ओके, सो दे आर बैक्टीरिया एंड फंजाई. द डीकम्पोजर्स प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन मेंटेनिंग द डायनेमिक नेचर ऑफ इको सिस्टम. ऐसा है क्योंकि ये बहुत ही की रोल प्ले करते हैं हमारे इकोसिस्टम में. एंड देन हम आपको बताते हैं व्हाट इज एबायोटिक कंपोनेंट्स. आप लोग अच्छे से जानते हैं व्हाट आर एबायोटिक कंपोनेंट्स. एबायोटिक कंपोनेंट्स जो होते हैं वो हमारे क्या हैं? नॉन लिविंग कंपोनेंट्स हैं हमारे इकोसिस्टम के. सो एबायोटिक कंपोनेंट ऑफ एन इकोसिस्टम इंक्लूड बेसिक इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स एंड कंपाउंड सच एज सॉइल, वाटर, ऑक्सीजन, फॉस्फेट्स, वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स एंड ऑल्सो इंक्लूड द फिजिकल फैक्टर्स सच एज टेम्परेचर, मॉइस्चर, विंड करेंट एंड सनलाइट एंड टोपोग्राफी एंड लैटिट्यूड. ठीक है, एंड देन
ये जो एबायोटिक कंपोनेंट्स आर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, दैट इज द फर्स्ट वन इज फिजिकल फैक्टर्स एंड द सेकंड वन इज केमिकल फैक्टर्स. सो फिजिकल फैक्टर्स आर द सनलाइट एंड द शेड इंटेंसिटी ऑफ सोलर फ्लक्स, कितनी हमें सोलर एनर्जी मिल रही है. ठीक है, अब सनलाइट की बात आई है तो हम आपको एक चीज बताते हैं. यू ऑल नो अबाउट PAR, फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रीजन रेडिएशन. फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन, इसका रेंज क्या होता है? 400 टू 700 नैनोमीटर. ठीक है, तो जो हमारी इंसिडेंट सोलर रेडिएशन आ रही है उसका 50% ही केवल जो क्या होता है, 50% ही PAR होता है. और उसके बाद जो हमारा ये हमारे जो पेड़ पौधे हैं, हमारे जो प्लांट्स हैं, जो एब्जॉर्ब कर पाते हैं, वो केवल और केवल 10% होता है. ठीक है, ओके. सो सनलाइट जो है वो PAR रीजन में ही फोटोसिंथेसिस करती है. वो रीजन कौन सा है? 400 to 700 नैनोमीटर. ओके, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो ड्यूरेशन ऑफ सनलाइट, आवर्स, एवरेज टेम्परेचर, कितना टेम्परेचर है. जब टेम्परेचर वेरिएशन भी बहुत होता है कि कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो कि यूरिथर्मल होते हैं और कुछ कैसे होते हैं, एक्सोथर्मल. यूरिथर्मल एंड यूरिथर्मल क्या होते हैं? Have to know about it. Body temperature जिनका, चलिए ये हम अभी discuss करेंगे आगे. अभी इसके यहाँ पर हम यही पर discuss करते हैं कि abiotic components क्या क्या हैं. ठीक है, so जो maximum और minimum temperature होता है, maximum temperature है तब body कैसा react करेगी, minimum temperature है तब body कैसा react करेगी, एनुअल रेनफॉल कैसे हो रही है, क्योंकि एनुअल रेनफॉल जो है हमारी वो भी हमारी क्या क्या करती है, प्लांट्स को और हमारी क्रॉप्स को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है. ठीक है, एंड विंड, लैटिट्यूड, एल्टीट्यूड, व्हाट काइंड ऑफ सॉइल आर प्रेजेंट देयर, द एडाफिक फैक्टर्स. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट एडाफिक फैक्टर्स आर रिलेटेड टू द सॉइल, वाटर करेंट्स, सॉरी वाटर एंड द विंड करेंट्स आर सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट फिजिकल फैक्टर्स विच हैव अ स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस ऑन द इकोसिस्टम. बहुत ही स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस होता है इनका हमारे इकोसिस्टम पर. वी कैन क्लियरली सी द स्ट्राइकिंग डिफरेंस इन सोलर फ्लक्स एंड प्रेसिपिटेशन टेम्परेचर, रेनफॉल, स्नो एट्सेट्रा. ठीक है, सो जो पैटर्न होता है हमारे डेजर्ट इकोसिस्टम का, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का, टुंड्रा इकोसिस्टम का, इसमें जो पैटर्न होता है, जो डिफरेंस होता है, ये हम क्लियरली देख सकते हैं. हम लोगों ने टाइप ऑफ इकोसिस्टम अभी पढ़ना है तो हम उसमें देखेंगे कि कितने टाइप के इकोसिस्टम मिल रहे हैं और कहाँ पर किस किस तरीके के प्लांट्स प्रेजेंट हैं और ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट हैं. ओके, सो सिमिलरली द टाइप ऑफ ग्रासलैंड और फॉरेस्ट जियोग्राफिकल लोकेशन. नाउ वी वुड कम टू द केमिकल फैक्टर्स. ओके, केमिकल फैक्टर्स क्या है? अवेलेबिलिटी ऑफ मेजर इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जैसे कि कार्बन, नाइट्रोजन, पोटेशियम, सल्फर, फॉस्फोरस, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. ये किसमें आएंगे? हमारे केमिकल फैक्टर्स में. ठीक है, इसमें भी टू टाइप ऑफ कंपोनेंट्स होंगे, द ऑर्गेनिक एंड द इनऑर्गेनिक. ओके, नाउ द फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम. अब हम क्या पढ़ेंगे कि फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम क्या है. अभी तक आपको समझ में आया व्हाट आर द स्ट्रक्चर ऑफ इकोसिस्टम? एनी डाउट्स स्ट्रक्चर ऑफ इकोसिस्टम में? शुड वी रिवाइज अगेन? हमने आपको पहले ही बता दिया है कि जो स्ट्रक्चर ऑफ इकोसिस्टम है वो टू कंपोनेंट्स में डिवाइडेड है, द बायोटिक वन एंड द एबायोटिक वन. ओके, द बायोटिक कंपोनेंट्स आर डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स, द प्रोड्यूसर्स, द कंज्यूमर्स एंड द डीकंपोजर्स. देन द कंज्यूमर इज आल्सो डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी. ओके, एंड देन द एबायोटिक कंपोनेंट्स आर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, दैट इज फिजिकल फैक्टर एंड केमिकल फैक्टर. एंड फिजिकल फैक्टर एंड केमिकल फैक्टर हैव देयर ओन कंपोनेंट्स. ठीक है, ये स्ट्रक्चर हो गया आपको. और
प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं, कंज्यूमर्स क्या होते हैं, डीकंपोजर्स क्या होते हैं, और फिजिकल और केमिकल फैक्टर्स कौन कौन से हैं, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा. देन अब क्या है, फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम, हमारे इकोसिस्टम का काम क्या है. ठीक है, ये जो है वो इकोसिस्टम है, सम एटीट्यूड विच कीप द इकोसिस्टम गोइंग ऑन. ईच इकोसिस्टम पजेस द नेचुरल टेंडेंसी, हर इकोसिस्टम की एक नेचुरल टेंडेंसी होती है, वो एक प्राकृतिक वे में बिहेव करता है. ठीक है, इट रिसीव्स द एनर्जी फ्रॉम द सन. हम लोग सब लोग जानते हैं कि ये हमारी जो एनर्जी आ रही है, बेसिकली जो सोर्स ऑफ एनर्जी है वो कहाँ से मिल रही है, सन से मिल रही है. एंड इट पासिस इट ऑन थ्रू द वेरियस बायोटिक कॉम्पोनेंट्स, एंड इन फैक्ट ऑल लाइफ डिपेंड्स अपॉन द एनर्जी फ्लो. हमारी जो लाइफ है वो डिपेंड्स किस पे कर रही है, एनर्जी फ्लो पर. ठीक है, सो energy flow, nutrients and water are also required which and are exchanged by abiotic components within and with their abiotic components. Okay, the major functional attributes kaun kaun se hai hamare, major functional attributes kaun kaun se honge hamare ecosystem ke, the first one is food chain and food web. Then energy flow, how the energy flows, unidirectional mein ja rahi hai, y direction mein ja rahi hai. Okay, and then न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में कौन कौन सी साइकिल्स आती हैं, द फर्स्ट वन इज फिजिकल, सॉरी गैशियस, गैशियस होंगी साइकिल्स, और दूसरी कौन सी होती है, सेडिमेंट्री साइकिल्स होती हैं. ठीक है, तो जो गैशियस साइकिल्स हैं वो कौन कौन सी साइकिल्स हैं, कार्बन, कार्बन साइकिल है, नाइट्रोजन साइकिल है, सल्फर साइकिल है, एंड द सेडिमेंट्री साइकिल इज फॉस्फेट्स, फॉस्फेट साइकिल इज अ सेडिमेंट्री साइकिल. Okay, then last one is primary and secondary production. ठीक है, अब लोग सब लोग जानते हैं अबाउट GPP एंड NPP, वो इसके बारे में वो भी हम आगे पढ़ते हैं. ठीक है, देन फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम में जो सबसे पहला चीज आती है वो आती है फूड चेन. ठीक है, फूड चेन क्या होती है, व्हाट इज फूड चेन, सीक्वेंस ऑफ ईटिंग एंड ईटिंग एंड बीइंग ईटन in an ecosystem. ठीक है, so the sequence of eating and being eaten in ecosystem is known as food chain. जो sequential होता है, जो sequential interlinking of organisms है, involving the transfer of food energy that produces through the series of organisms which the repeated eating and being eaten is referred as food chain. ठीक है, जो फूड चेन है उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जैसे कि जो एनर्जी है वो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होगी. क्या होगी, यूनिडायरेक्शनल होगी. सो द एंड वो हमेशा स्ट्रेट होगी. द सेकंड पॉइंट इज एज अ फूड चेन इज ऑलवेज स्ट्रेट एंड प्रोसीड्स इन अ प्रोग्रेसिव स्ट्रेट लाइन. जो हमारा फूड चेन होता है वो हमेशा स्ट्रेट होगा, और किस वे में, प्रोग्रेसिव डायरेक्शन में वो होगा, बैकवर्ड नहीं जाएगा, दैट इज इन प्रोग्रेसिव डायरेक्शन. समझ रहे हैं, ओके. फूड चेन इन्वॉल्व्स अ न्यूट्रिटिव इंटरेक्शन. फूड चेन में क्या होता है, न्यूट्रिटिव इंटरेक्शन होता है बिटवीन लिविंग ऑर्गेनिज्म, इट मींस बायोटिक कम्युनिटीज एंड ऑफ एन इकोसिस्टम इन अ फूड चेन. देयर अकर्स रिपीटेड ईटिंग एंड इज सब्सिक्वेंटली ईटन बाय सम अदर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म. इट मींस फॉर एग्जाम्पल प्रोड्यूसर्स आर देयर, द ग्रीन प्लांट्स आर देयर, ओके, then the green plants are eaten by herbivores, it means primary consumers, then primary consumers are eaten by secondary consumers, then secondary consumers are eaten by tertiary consumers. Okay, so jo food chain hai is wo kya hota hai ki there is a unidirectional flow of energy from sun to producers and subsequently to different type of consumers. So yahan par kya hota hai, loss of energy hoti hai, loss of energy, there is a loss of about 90% of energy at each trophic level as heat or respiration. ठीक है, जो श्वसन क्रिया में जो भी heat निकलती है वो क्या है, 90% of energy जो है वो हमारी release हो जाती है, और only 10% of energy जो है वो क्या करती है, आगे proceed करती है. ठीक है, so जो हमारी last में होगा उसको सबसे कम energy मिलेगी.
सबसे ज्यादा एनर्जी हमारे प्रोड्यूसर्स के पास है, और लास्ट में अगर टर्शियरी कंज्यूमर है तो उसको सबसे कम एनर्जी मिलेगी. ओके, ओनली 10% एनर्जी गोज टू द प्रोसीडिंग लेवल. ओके, सम ऑर्गेनिजम्स ऑक्यूपाई डिफरेंट टाइप ट्रॉफिक पोजीशंस इन डिफरेंट फूड चेन. ट्रॉफिक पोजीशंस मीन डिफरेंट न्यूट्रिशियस पोजीशंस, डिफरेंट न्यूट्रिशियस लेवल्स. ओके, सो नाउ फूड वेब. फूड वेब क्या है? द इंटरलिंकिंग ऑफ मेनी फूड चेन्स इज नोन एज फूड वेब. एक और बात अभी मैं बोलना चाहूंगी कि जो फूड चेन है, जब तक ये फूड चेन 4 लेवल तक है तब तक तो इट इज द एनर्जी जो है वो ठीक से जाएगी, बट अगर और ज्यादा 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 बढ़ गई तो वो जो एनर्जी का फ्लो है वो क्या होगा, वो कम हो जाएगा. ठीक है, क्योंकि हमारी जो आपकी, आपको पता है कि 90% एनर्जी जो है वो रेस्पिरेशन में क्या होती है, कंज्यूम हो जाती है, एंड 10% एनर्जी इज गोज टू द प्रोसीडिंग लेवल. ओके, सो जो फूड वेब है वो फूड चेन की इंटरलिंकिंग होती है बेसिकली. फूड चेन इन एन इकोसिस्टम आर रेयरली फाउंड टू ऑपरेट एज आइसोलेटेड लीनियर सीक्वेंसेस, रादर दे आर फाउंड टू बी इंटरकनेक्टेड एंड यूजुअली फॉर्म अ कॉम्प्लेक्स नेटवर्क विथ सेवरल लिंकेजेस एंड आर नोन एज फूड वेब. सो दस द फूड वेब इज अ नेटवर्क ऑफ फूड चेन्स वेयर डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स आर कनेक्टेड एट डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल्स, so that there are a number of options of eating and being eaten at each trophic level. आप अच्छे से देख रहे हैं ये जो फिगर है, इसमें जो सबसे पहले क्या क्या चीजें यहाँ पर दिख रही है, एक फ्लावरिंग प्लांट है. ठीक है, देयर इज कॉर्न. फ्लावरिंग प्लांट के ऊपर कौन आई, हमारी बटरफ्लाई. देन बटरफ्लाई इज ईटन बाय फ्रॉग, देन दिस फ्रॉग इज ईटन बाय पाइथन्स. ओके, एंड हियर इज अ ग्रास हॉपर. ये ग्रास हॉपर जो है ये कॉर्न के इस पर आया. ग्रास हॉपर आर ईटन बाय फ्रॉग, इट इज आल्सो ईटन बाय रैट, रैट इज ईटन बाय. आप देख रहे हैं कितनी इंटरलिंकिंग हो रही है, इतनी सारी फूड चेन्स हैं जो कि आपस में इंटरकनेक्ट हो रही हैं. फ्रॉग को हमारे पाइथन ने खा लिया, देन पाइथन को ईगल ने खा लिया, एंड देन फिर हमारे जो ड्रैगन फ्लाई है वो ड्रैगन फ्लाई को जो हमारी क्या कहते हैं बर्ड है उसने खा लिया. ठीक है, और फिर उस बर्ड को खा लिया किसने, वॉल्फ ने, देन वॉल्फ इज ईटन बाय लास्टली टू ईगल. ठीक है, इस तरीके से बहुत सारी फूड चेन्स की जो इंटरलिंकिंग होती है वही हमारी फूड वेब कहलाती है. बात समझ में आ गई, दैट इज फूड चेन इज, फूड चेन इज इंटरलिंकिंग ऑफ फूड चेन. नहीं, फूड चेन को हम क्या कहते हैं, खाद्य श्रृंखला, और फूड वेब को क्या कहते हैं, खाद्य जाल हिंदी में. ठीक है, नेक्स्ट इज कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फूड वेब. ठीक है, जो हमारी, अच्छा ये जो है ये फूड चेन्स की तरह तो होती नहीं है, ये क्या होती है कि ये कभी भी स्ट्रेट नहीं होती है. स्ट्रेट होंगी तो बहुत सारी फूड चेन्स कैसे आपस में जुड़ेंगी. हाँ, तो ये हमारी अनलाइक फूड चेन्स, फूड वेब्स आर नेवर स्ट्रेट, कभी भी स्ट्रेट नहीं होती है. फूड वेब इज फॉर्म बाय इंटरलिंकिंग ऑफ फूड चेन्स. ठीक है, अ फूड वेब प्रोवाइड्स अल्टरनेटिव पाथवेज, हमेशा एक ऑप्शन होता है इनके पास. ठीक है, कि इससे लिंक करें, फिर इससे लिंक करें, फिर इससे लिंक करें, तो दे हैव अल्टरनेटिव पाथवे ऑफ फूड अवेलेबिलिटी. ठीक है, इन फूड वेब ग्रेटर द अल्टरनेटिव पाथवे मोर द स्टेबल इज इकोसिस्टम. वहां पर क्या था कि जैसे जैसे हमारी जो लेवल्स हैं अगर वो इंक्रीज हो रहे हैं तो स्टेबिलिटी उसकी क्या होती है, कम होती जाती है. यहाँ पर क्या डिफरेंस है कि जो जितनी भी ज्यादा हमारी फूड चेन्स होंगी आपस में इंटरलेटेड और जितनी बड़ी फूड वेब होगी उतना ही स्टेबल इकोसिस्टम होगा. ये इन द फोर्थ पॉइंट वी कैन सी द फूड वेब इज ग्रेटर द अल्टरनेटिव पाथवे मोर स्टेबल इज द इकोसिस्टम. सो फूड वेब ऑल्सो हेल्प इन चेकिंग ओवर पॉपुलेशन ऑफ हाईली फिकंडेटेड स्पीशीज ऑफ ऑर्गेनिज्म, दैट इज बोथ एनिमल्स एंड प्लांट्स. And the last point is food web also help in ecosystem development. Okay, now the characteristic of food web is complete. Now हम start क्या करेंगे, क्या कि हमें there are major kind of ecosystems, यहाँ पर बहुत सारे ecosystems मिलते हैं और उसमें से कुछ जो main ecosystem है वो कौन कौन से हैं, हम उस point को पढ़ेंगे. Okay,
बहुत सारे इकोसिस्टम है. अच्छा, फंक्शंस ऑफ इकोसिस्टम्स में जो हम पढ़ रहे थे वो न्यूट्रिएंट साइक्लिंग हो गई. जैसे हमारी न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में हमारे कार बहुत सारी साइकिल्स आएंगी, तो वो टॉपिक जो है वो बहुत ही लेंदी हो जाता है और उसको हम एक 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 साइकिल्स को पढ़ेंगे. जैसे नाइट्रोजन साइकिल अलग, कार्बन साइकिल अलग, ठीक है. और इसी तरीके से जो हमारी प्रोडक्टिविटी है उसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे उसी के साथ. बट हियर वी वुड स्टार्ट फ्रॉम दी टाइप ऑफ इकोसिस्टम. ठीक है, यहाँ पर क्या है कि इकोसिस्टम के बहुत सारे टाइप हैं. हमने आपको पहले ही बता दिया कि ये नेचुरल है. नेचुरल में आपकी लेक्स आएंगी, फॉरेस्ट आएंगी, ग्रासलैंड आएंगी, और जो मैन मेड होंगी उसमें एक्वेरियम, क्रॉप फील्ड्स आएंगे, और ये क्या होते हैं, एंथ्रोपोजेनिक भी होते हैं. ठीक है, और परमानेंट जो है वो हमारी लेक है, एक्वेटिक जो है वो हमारी पॉन्ड आएंगी, ओशियन इकोसिस्टम होंगे. टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में क्या होंगे, ग्रासलैंड होंगे और फॉरेस्ट होंगे. सो जो मेजर इकोसिस्टम है, देयर आर सेवरल इकोसिस्टम्स वर्किंग एट अ मैक्रो एंड माइक्रो लेवल. बड़े और छोटे लेवल पर जो हमारे काम कर रहे हैं वो हमारे उसमें बहुत सारे हमें इकोसिस्टम मिलते हैं. जो बायोस्फीयर है इटसेल्फ इज अ बिगेस्ट इकोसिस्टम. हमारा बायोस्फीयर कैसे बना है आपको पता ही होगा. एटमॉस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर एंड लिथोस्फीयर, वेयर दे मीट, वेयर दे द थ्री मीट कंबाइंड, देन द स्फीयर इज नोन एज बायोस्फीयर. ओके, so which combines all the ecosystem of the world, major ecosystem with their group of plants associated with animals are called as biome. And this ecosystem have more or less similar in their gross structure and function. Okay, so we would start from the forest ecosystem. जो forest ecosystem होता है, हमारे यहाँ बहुत तरीके के फॉरेस्ट मिलते हैं आपको. जैसा कि पता है इंडिया में भी बहुत तरीके के फॉरेस्ट मिलते हैं. और अभी आप बेसिकली आपने सुना होगा अमेजोन फॉरेस्ट के बारे में, कहाँ पर मिल रहा है, मिलता है वो अमेजोन फॉरेस्ट कहाँ पर है. वहाँ पर अभी क्या हुआ था, वो जो अभी करेंटली जो अभी हमें चीज़ें सुनाई दी थी वो क्या थी, फॉरेस्ट फायर. अमेजोन इज अ बिगेस्ट फॉरेस्ट, ठीक है, इन वर्ल्ड. ओके, उसकी वजह, उसकी जो प्रोडक्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा है. बट दिस टाइम पे ये जो चीज़ हुई वो फॉरेस्ट फायर, वो लगातार बढ़ती हुई आग, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा हेल्पलेस हो गए लोग. और वहाँ पे वो फॉरेस्ट फायर बस बढ़ती ही जा रही थी. नाउ इट इज स्टेबल इस टाइम पे, ठीक है. सो यहाँ पर हम बात करेंगे कि जो फॉरेस्ट है वो हमारा 40% लैंड एरिया एक्वायर करता है इंडिया में, और जो टोटल एरिया में से 40% एरिया एक्वायर करता है. बट इट इज़ रफली 19% ऑफ द टोटल एरिया, ठीक है. जो मेजर हमारे बायोम्स हैं वो कौन कौन से पाए जाते हैं इंडिया में, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, ट्रॉपिकल डेसीडुअस फॉरेस्ट है, टेम्परेट ब्रॉडलीफ फॉरेस्ट है, एंड टेम्परेट कोनीफरस फॉरेस्ट. एंड देन इसमें कौन कौन से, किस किस तरीके के एबायोटिक कंपोनेंट्स मिलते हैं, बायोटिक कंपोनेंट्स मिलते हैं, ये हमें इसके बारे में स्टडी करेंगे. देयर इंक्लूड बेसिक इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स प्रेजेंट इन द सॉइल इन द एटमॉस्फियर. आपको पता है, ठीक है, क्लाइमेटिक फैक्टर्स कौन कौन से हैं हमारे, टेम्परेचर, लाइट, रेनफॉल, एडिफिक फैक्टर्स, जो कि फॉरेस्ट टू फॉरेस्ट जो है वो डिफर करते हैं. मतलब किसी और फॉरेस्ट में कुछ और होंगे और किसी और फॉरेस्ट में कुछ और होंगे, ठीक है. सो यहाँ पर क्या हो रहा है कि इन एडिशन डेड ऑर्गेनिक लिटर इज ऑल्सो फाउंड इन अ मेजॉरिटी ऑफ फॉरेस्ट, जिसकी वजह से वो ऑर्गेनिक होते हैं. एंड देन जो बायोटिक कॉम्पोनेंट्स होते हैं उसमें प्रोड्यूसर्स भी चेंज हो जाते हैं, कंज्यूमर्स भी चेंज हो जाते हैं, और इस तरीके से डीकम्पोजर्स भी हमारे अलग अलग मिलते हैं. जो हमारा बायोटिक कंपोनेंट्स होंगे हमारे फॉरेस्ट इकोसिस्टम में वो क्या हो सकते हैं, मेनली जो होते हैं वो ट्रीज होते हैं. क्या होते हैं, मेनली ट्रीज प्रेजेंट होते हैं, ग्रासेस होती हैं. ग्रासलैंड में क्या होंगे, ग्रासेस होंगे. अभी हम फॉरेस्ट इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या है, हमारे ट्रीज हैं. ओके, सो जो ट्रीज हैं, ट्रीज आर ऑफ डिफरेंट काइंड्स. मतलब हमारे जितने भी अभी हमने आपको फॉरेस्ट इकोसिस्टम बताए हैं उनमें डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ हमें क्या मिलेंगी, स्पीशीज मिलेंगी, किसकी, ट्रीज, ठीक है. फिर
क्या आता है? कंज्यूमर्स. कंज्यूमर्स में प्राइमरी कंज्यूमर्स किस टाइप के मिलेंगे? जो कि होंगे हर्बीवोरस, विच फीड डायरेक्टली ऑन द प्रोड्यूसर्स, ग्रीन प्लांट्स पे जो फीड ऑन करेंगे. दीज इंक्लूड द स्मॉल एनिमल्स. कौन कौन से एनिमल्स हो सकते हैं? वो फ्लाइज हो सकती है, बीटल्स हो सकते हैं, लीफ हॉपर्स हो सकते हैं, स्पाइडर्स हो सकते हैं, एंट्स हो सकते हैं. ठीक है, ये क्या करते हैं? हमारे ट्रीज पर फीड करते हैं. और जो हमारे लार्ज एनिमल्स हैं, जो कि क्या होते हैं? हर्बीवोरस होते हैं. उनमें आते हैं डियर और एलिफेंट एटसेट्रा. ओके, जो सेकेंडरी कंज्यूमर्स हो गए वो कौन कौन से? ये बेसिक, बहुत ही बेसिक है कि स्नेक, बर्ड, लिजर्ड एंड वो आपके फॉक्सेस हैं. देन टर्शियरी कंज्यूमर्स हैं. टर्शियरी कंज्यूमर्स में कौन कौन से? जो बड़े जानवर होंगे फॉरेस्ट में वो इंक्लूड होंगे. एंड देन डीकम्पोजर्स. आपको अच्छे से पता है कि डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ फंजाई और क्या होती है? बैक्टीरिया होती है. देन वी कम टू द ग्रासलैंड इकोसिस्टम. द ग्रासलैंड इकोसिस्टम जो है वो कई तरीके के ग्रासलैंड हमें मिलते हैं यहाँ पर. देयर इज अ टाइप ऑफ टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम. ये काइंड ऑफ टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है. ग्रासलैंड ऑक्यूपाई रफली 19% ऑफ द अर्थ सर्फेस. केवल 19% हमारी अर्थ सर्फेस पे मिलता है, जो कि जिसमें कई तरीके के ग्रासलैंड हैं. द फर्स्ट वन इज प्रेरी. प्रेरीज आर फाउंड इन USA, कैनेडा. और पैम्पास जो होते हैं, पैम्पास इज अ काइंड ऑफ ग्रासलैंड. पैम्पास ऑफ साउथ अमेरिका एंड वेल्ट्स ऑफ अमेरिका, वेल्ट्स ऑफ अफ्रीका. ओके, एंड देन स्टेपीज ऑफ यूरोप एंड एशिया. तो तीन तरीके के ग्रासलैंड हमने बताया आपको. द फर्स्ट वन इज प्रेरीज, पैम्पास एंड स्टेपीज. ओके, दे आर प्रेजेंट इन डिफरेंट डिफरेंट रीजन ऑफ द वर्ल्ड. ओके, द वेरियस कॉम्पोनेंट ऑफ ग्रासलैंड्स. कौन कौन से वेरियस कॉम्पोनेंट्स हैं? द सेम कॉम्पोनेंट्स आर देयर. एबायोटिक एंड बायोटिक कॉम्पोनेंट्स. एबायोटिक कॉम्पोनेंट्स में हमें क्या मिलेंगे? आपको अच्छे से पता है कि कार्बन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन जो है वो किस फॉर्म में? कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्राइड्स, फॉस्फेट, सल्फेट, इस फॉर्म में हमारे सॉइल में और हमारे एयर में प्रेजेंट होंगे, एबायोटिक कॉम्पोनेंट्स के फॉर्म में. इसके अलावा हमारी सनलाइट भी है, हमारी टोपोग्राफी भी है, एंड ऑल दीज फैक्टर्स विच आई हैव ऑलरेडी टॉक्ड यू. ओके, देन द बायोटिक कॉम्पोनेंट्स. ओके, तो बायोटिक कॉम्पोनेंट्स है, दे आर अगेन डिवाइडेड इनटू प्रोड्यूसर्स एंड कंज्यूमर्स. इसमें ग्रासलैंड में कौन कौन से प्रोड्यूसर्स हमें मिलेंगे? साइनोडॉन, ठीक है, सैक्रम, डायकैम्थियम, डिजिकेरिया. ठीक है, ये सारे के सारे जो हैं हमारे एज अ प्रोड्यूसर, ये ग्रासेस की स्पीशीज है. क्या है? ग्रासेस की स्पीशीज है. और कंज्यूमर्स में हमें कौन कौन से मिलेंगे? प्राइमरी. इसमें प्राइमरी कंज्यूमर्स जो हैं वो क्या है? सबसे पहली बात तो वो हर्बीवोरस होते हैं. और क्या है? जैसे काऊ हो गए, शीप, गोट, डियर, रैबिट, ये सारे हमारे प्राइमरी कंज्यूमर्स हो गए. कहाँ पर? ग्रासलैंड इकोसिस्टम में. और सम इंसेक्ट्स होते हैं, दैट इज लेप्टोकोर्सिया एंड सिसिंडेला. दीज आर द प्राइमरी कंज्यूमर्स इन द फॉर्म ऑफ इंसेक्ट्स. ओके, कहाँ पर मिलते हैं? ग्रासलैंड इकोसिस्टम में. नाउ सेकेंडरी कंज्यूमर्स, दे आर स्नेक, बर्ड, लिजर्ड, जैकाल्स, ईटीसी. एंड द टर्शियरी कंज्यूमर्स, यू नो अबाउट दैट, दे फीड ऑन द सेकेंडरी कंज्यूमर्स. ये थोड़ा बड़े होते हैं, जैसे काइंड ऑफ आपके क्या हो गए? हाँ, यस, एग्जैक्टली. एंड द डीकम्पोजर्स कौन कौन से आ गए? हमारी फंजाई हो गई, एंड हमारी हो गई कौन सी? बैक्टीरियाज हो गए. जो फंजाई हैं उनके एग्जांपल्स कौन कौन से हैं? एस्परजिलस, म्यूकस, पेनिसिलियम, राइजोपस. ओके, देन जो हमारी ये आपके आएंगे एक्टिनोमाइसिटीज, ये भी हमारे वर्क करते हैं डेड ऑर्गेनिक मैटर पे. एंड देन डेजर्ट इकोसिस्टम. ओके, डेजर्ट इकोसिस्टम आपको अच्छे से पता है कि इट ऑक्यूपाइज 17% ऑफ द लैंड एरिया. ये क्या करता है? 17% लैंड एरिया कवर करता है. हाँ, और दे अकर इन द रीजन्स वेयर रेनफॉल इज एक्सट्रीमली लो. जहाँ पर जो बारिश है हमारी, जो प्रेसिपिटेशन का लेवल है, वहाँ पर एनुअल रेनफॉल जहाँ पर भी बहुत कम होगी, वहाँ पर हमारे डेजर्ट इकोसिस्टम मिलेंगे. इट मीन्स लेस देन, मतलब कितना कम होगी? 25 सेंटीमीटर से भी कम होगी बारिश, तो हमें वहाँ पे डेजर्ट इकोसिस्टम मिलेंगे. ठीक है, एंड इवापोरेशन रेट इज़ वेरी हाई, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी होगी, सोलर रेडिएशन बहुत ज़्यादा होंगी, तो वहाँ पर क्या होगा कि सनलाइट की वजह से जो इवापोरेशन रेट है वो बहुत ज़्यादा हाई होगा. ओके, सो नाउ द डेजर्ट है, द डेजर्ट्स आर कैरेक्टराइज बाई एक्सटर्नली हॉट डेज एंड कोल्ड नाइट्स. वाई?
deserts are characterized by extremely hot days and cold nights. So what does it mean? Bataiye. Anybody? Aditi? It daytime it has very high evaporation take place in daytime. Anusha, at daytime it has high temperature, ma'am, and at night time it the temperature becomes very low. Why? As evaporation takes place in daytime, the water deserts mein kya milte hain? Cactus, ma'am, sand. Heat or cold very easily. So exactly. Say again. Sand can it can easily absorb heat or cold. That's why during day it is hot and during night it is cold. Yes, that's why during daytime, because daytime में क्या है, हमारी sunlight है और sunlight की वजह से बहुत तेजी के साथ क्या होते हैं, गर्म हो जाते हैं. और जैसे ही हमारी sunlight जो है evening के time पर क्या होती है कि वो गायब हो गई, and then फिर वो बहुत ही speedy way में क्या होने लगते हैं, ठंडे होने लगते हैं. ठीक है, and then what happened? ओके, सो डेजर्ट इकोसिस्टम में आप अच्छे से बताया है कि जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो प्रोड्यूसर्स किस टाइप के होंगे, वो जो उनकी मतलब आपकी जो प्लांट्स हैं वो कौन कौन से प्लांट्स मिलते हैं? कैक्टस. और कौन से प्लांट्स मिलते हैं? उनकी उनकी जो हमारी लीव्स होती हैं, अकेशिया, कटेचू, हाँ, यूफोरबिया जैसे स्पीशीज मिलती हैं. और क्यों सक्यूलेंट प्लांट्स होते हैं, बेसिकली सक्यूलेंट हो जाते हैं, स्टेम्स जो है वो सक्यूलेंट हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो है पानी जो है, जो पानी है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है. ठीक है, और उसकी वजह से क्या हो जाता है, हमारे जो प्रोड्यूसर्स हैं मतलब उनके उनमें जो उनकी जो लीव्स हैं वो क्या हो जाती है, नुकीली हो जाती है. ठीक है, क्या हो जाती है, नुकीली. ओके, वेट फॉर अ वाइल. सो देयर आर श्रब्स भी होती हैं इसमें, ग्रासेस भी होते हैं, यहाँ पे जीरो फाइट्स भी मिलते हैं आपको, कुछ लोअर प्लांट्स होते हैं लाइक लाइकेन्स, एंड दे आर ऑल्सो नोन एज जीरो फाइट्स. जीरो फाइट्स क्यों कहते हैं इनको अनुषा? बताइए. हाँ जी, इट कंज्यूम्स लेस वाटर, इसलिए जीरो फाइट्स कहते हैं. कंज्यूमर्स, हाँ जी, कंज्यूमर्स कौन कौन से मिलते हैं? प्राइमरी कंज्यूमर्स होते हैं, दैट इज रेप्टाइल्स एंड इंसेक्ट्स, विच आर केपेबल ऑफ लिविंग अंडर जेरिक कंडीशंस. ठीक है, जेरिक कंडीशंस में ये रह सकते हैं. जो डीकम्पोजर्स होते हैं ड्यू टू पुअर वेजिटेशन, जो डेड ऑर्गेनिक मैटर होते हैं इनमें, वो बहुत ही यहाँ पर लेस उसमें मिलते हैं. और जो बैक्टीरिया मिलते भी हैं वो क्या होते हैं, एक्सट्रीम टेम्परेचर को बियर कर सकते हैं, इसलिए उनको क्या कहते हैं, थर्मोफिलिक बैक्टीरिया. क्या कहते हैं? थर्मोफिलिक बैक्टीरिया. ओके, सो फॉर टुडे इट इज ऑल फाइन. नाउ हम लोग आगे जो है एक्वेटिक इकोसिस्टम के बारे में नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, एंड जो फंक्शंस अभी आपके बाकी हैं इन न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, वो हम न्यूट्रिएंट साइक्लिंग आगे के क्लासेस में डिस्कस करेंगे. ओके, थैंक यू फॉर टुडे. थैंक यू.